हेलो फ्रेंड्स, देखिए बच्चे लोग कितना मज़ा से स्विमिंग कर रहा है। साथ में हमारा जो फुहारा है, फाउंटेन हो रहा है पानी का। इतना इतना अच्छा व्यू भी है देखने के लिए। इसके साथ बच्चा लोग भी स्विमिंग कर रहा है। देखो, हमने बहुत कोशिश कर रहा हूँ ये लोग सिखाने की। और ये जो फाउंटेन है बहुत ही अच्छा, देखो पानी का क्या नज़ारा है। देखिए बच्चा लोग बहुत मज़ा ले रहा है। और हमने इसी का भी हमने सिखाने का कोशिश कर रहा हूँ बच्चे लोगों को। कुछ तो बिल्कुल नया बच्चे हैं। और इसी के साथ आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर